السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. صدق الله العظيم. محترم حضرات، سیرت پاک حبیب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر سیریل وائز پروگرام چل رہا ہے اور آج اس کا 140واں سیریل ہے، 140. ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سیریل کو مکمل کرائے اور ہمارے اندر نبی کی سیرت پر عمل کرنے کی کا جذبہ عطا فرمائے. ہم بات کر رہے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے غزوہ تبوک کی اس اسپیچ کی جو آپ نے صحابہ کے سامنے ظہر کی نماز ادا کرنے کے بعد عطا فرمایا. آپ نے فرمایا کہ سباب المومن فسوق، کہ مومن کو گالی دینا فسق ہے، گالی کسی کو دینا اچھا نہیں ہے. یہاں پر مومن کی جو بات رکھی گئی ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ کافر کو گالی دینا چاہے جائز ہے. جیسے کہا جاتا ہے کہ بھائی مسجد میں جھوٹ نہیں بولو، اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ مسجد کے باہر جھوٹ بولو. بات سمجھ رہے؟ یہ ایک طریقہ ہے بات کرنے کا، ایک وجہ. دوسری وجہ یہ ہے کہ اللہ کے نزدیک مومن کی بہت بڑی ویلیو ہے، شرط یہ ہے کہ وہ مومن ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ ایک مومن بھی اس زمین پر برقرار ہوگا. یعنی ایک مومن کی وجہ سے پوری دنیا کو سیکیورڈ کیا جائے گا، قیامت کے ہولناک سے اس کی حفاظت کی جائے گی، کیونکہ زمین پر ایک مومن موجود ہے، سمجھے؟ اس لیے. اور دوسری جگہ قرآن مجید میں بھی کہا ہے کہ عزت تو اللہ کے لیے ہے، پھر دوسرے نمبر پہ کہا عزت اس کے رسول کے لیے ہے، پھر تیسرے نمبر پہ کہا وللمومنین، اور مومنین کے لیے ہے. یہ بھی وجہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ سباب المومن فسوق، کہ مومن کو گالی دینا فسق ہے. فسق کسے کہتے ہیں؟ ایک ہوتا ہے کافر، ایک ہوتا ہے مسلم، ایک ہوتا ہے منافق، ایک ہوتا ہے فاسق. چار ہو گئے نا، مومن کافر تو آپس میں اپوزٹ ہیں، منافق دونوں کے بیچ میں ہے، وہ کافر سے بدتر ہے. دل میں ایک بات، زبان پر ایک بات. دیکھیں اس کو بھی سمجھ لیں، دل میں ایک بات، زبان پہ ایک بات، عام معنی میں اگر ہے تو وہ منافق الگ ہے، شرعی منافق الگ ہے. نہیں سمجھے بات؟ مثلا ہم بات کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ یار بہت بڑا منافق ہے یہ، مطلب دل میں ایک بات رکھتا ہے، زبان پر ایک بولتا ہے. یہ منافق کا درجہ وہ منافق نہیں ہے جو میں بیان کرنا چاہ رہا ہوں یا اللہ کے رسول. وہ منافق کون ہوتا ہے؟ جو ایمان کے نام پر لوگوں کو دھوکہ دیتا ہے کہ میں مسلمان ہوں اور اندر سے مسلمان نہیں ہوں. اوریجنل منافق وہ ہے. ان کے بارے میں قرآن مجید نے کہا کہ ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار، کہ وہ جو منافق ہیں جو دل سے ایمان ہی نہیں لائے ہیں اور لوگوں کے سامنے شو کر رہے ہیں کہ میں مسلمان ہوں. ایسے ہزاروں لوگ ہوتے ہیں، آپ کو حیرت ہوگی، اظہر یونیورسٹی میں ایسے کئی لوگ پروفیسر اسلامیات پڑھا کے گزر کے چلے گئے اور لوگوں کو پتا نہیں چلا، پتا چلا کہ مسلمان ہی نہیں تھے اور پوری زندگی شو کرتے رہے کہ ہم مسلمان ہیں. تو وہ منافق الگ ہے، یہ دوسرا نفاق ہے. کیونکہ منافق کہتے کسے معلوم آپ کو؟ نفقہ کے معنی ہوتا ہے سوراخ عربی میں، جو ادھر سے گھسے ادھر سے نکل جائے. تو مومن کے بھی دو منہ ہوتا ہے، بولتا ادھر سے وہ ہوتا نہیں، وہ پار ہو جاتا ہے. اس لیے اس کا نام کیا رکھا گیا ہے؟ منافق، کے دل میں ایک ہے، زبان پر ایک ہے. اگر ایمانی لحاظ سے ہے تو بہت بڑا کافر سے بدتر درجہ ہے، ویسے جو بات کر رہا ہے وہ گناہ کبیرہ ہے. یہاں پہ جو بات کہی جا رہی ہے وہ فاسق کی کہی جا رہی ہے. فاسق کہتے ہیں گناہ کبیرہ کو ریپیٹ کرنے والا. ایک آدمی کو ایک بات معلوم ہو گئی کہ یہ گناہ ہے، شریعت میں فاسق کی وٹنس شرعی عدالت میں ایکسپٹ نہیں ہے. اگر کسی کے بارے میں شریعت نے فاسق کا حکم لگا دیا، جیسے ہندوستان میں ہے کہ اگر کسی کے اوپر سزا جج نے دے دی اور سزا ہو گئی،
अब अगर वो किसी इलेक्शन में खड़ा होना चाहता है तो डिस्क्वालीफाई है, वो किसी इलेक्शन में खड़ा नहीं हो सकता। नीचे से लेकर के कारपोरेटर से लेकर एमपी तक के इलेक्शन में किसी इलेक्शन में नहीं खड़ा हो सकता अगर उसके ऊपर जजमेंट हो गया। ऐसे ही शरीयत ने अगर किसी के ऊपर फांसी का जजमेंट दे दिया जज ने, तो अब वो कोई भी गवाही दे, वो कितना बड़ा भी नमाजी हो परहेजगार हो, उसकी गवाही एक्सेप्ट नहीं होगी। और फांसी किसे कहते हैं? जो कुफ्र के गुनाहे कबीरा को क्या करे, बराबर करता रहे, उसका नाम क्या है? फासिक है, उसकी गवाही कबूल नहीं होती। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं सिबाबुल मोमिनी फुसूकुन। एक बात, गाली देने में जो सबसे बड़ा नुकसान होता है वो आपको बता रहे हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए लोग अपनी माओ को गाली देते हैं। साहबा ने कहा अल्लाह के रसूल कौन इतना बदबख्त है जो अपनी माँ को गाली देगा? हुज़ूर साहब ने फरमाया अच्छा ये बताओ कि जब तुम उसकी माँ को गाली देते हो उसकी वजह से तुम्हारी माँ को गाली देता है कि नहीं देता? भाई अगर आप पहले गाली नहीं देते वो तुम्हारी माँ को गाली नहीं देता, तो तुम वजह बने अपनी माँ के गाली दिलवाने के, लिहाजा तुमने खुद गाली दी। अगर ये आदमी सोच ले जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फलसफा बयान किया कि अगर मैं गाली दूंगा तो ये पलट कर किसको देगा? हमारी माँ को देगा। तो हम सबब बने अपनी माँ के गाली के, लिहाजा गाली बंदा बंद कर देगा कि अगर हम गाली देंगे तो हमारी माँ को भी गाली पलट कर आएगी। यही फलसफा अल्लाह के रसूल ने माबूदान बातिल के बारे में फरमाया, जो बातिल खुदा है कि आप उनको गाली नहीं दें, मतलब कोई बुद्ध को, कोई राम को, ऐसे किसी भी गाली आप नहीं दें। आप गाली देंगे वो किसको उलट के गाली देगा? वो तुम्हारे खुदा को गाली देगा। तो तुम अपने खुदा को गाली देने का सबब बने, इसका मतलब तुमने खुद गाली दी। तो उसूल क्या निकला? सबब बनना गुनाह है। एक औरत मेकअप करके गई, लोगों ने उसको देखा, अगर वो मेकअप करके नहीं जाती तो नहीं देखते। हम गुनाह में मुलव्वस हुए बिकॉज ऑफ दैट, उसकी वजह से। लिहाजा हमारा देखना अगर गुनाह है तो उसका सबब बनना भी गुनाह है। तो उसूल शरीयत का क्या है कि गुनाह का जो सबब बनता है वो भी इक्वल होता है गुनाह के। लिहाजा गाली देने का सबसे बड़ा नुकसान ये होता है कि जब आप गाली देंगे किसी को तो पलट कर वो बंदा भी गाली देगा। फिर आपने फरमाया कताल हो कुफ्र, उसको कत्ल करना कुफ्र है। देखें इस्लाम में छह वजह है कत्ल की, यानी अगर शरीय अदालत होगी तो किसी के कत्ल का जो फैसला करेगी शरीय अदालत उसके छह वजह हो सकती है। नंबर एक, एक आदमी को किसी ने जानबूझकर कत्ल कर दिया। एक होता है अनजाने में कत्ल करना, एक होता है जानबूझकर कत्ल करना। इंटेंशनली एंड विदाउट इंटेंशन, इरादे से कत्ल करना, जिसको कत्ल बिल अम्द कहते हैं, जानबूझकर कत्ल करना, शरीयत उसको डिफाइन करती है। जानबूझकर कत्ल का मतलब यह है कि ऐसे औजार को इस्तेमाल किया गया जिससे जान जाती है। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने गुस्से में आ करके नोटबुक उठा के फेंक दी किसी के मुंह के ऊपर, किसी टीचर ने उठाकर फेंक दी, वो इत्तेफाक से नोटबुक से बच्चे को लग गया, बच्चा मर गया। तो शरीयत इसको कत्ल बिल अम्द नहीं मानेगी क्योंकि नोटबुक कत्ल के लिए इस्तेमाल नहीं होती। बात समझे? तो एक होता है कत्ल बिल अम्द, जानबूझकर कत्ल करना, इसका मतलब यह होता है कि ऐसे वेपन्स, ऐसे हथियार को इस्तेमाल करना जिससे मौत होने के चांसेस हैं। दूसरा होता है कत्ल बिल खता, अनजाने में मर्डर हो गया जबकि वो हमारा इरादा कत्ल का नहीं था। उसका मतलब क्या है कि ऐसी चीज से मर्डर हो गया जिससे कत्ल नहीं किया जाता है। कभी कभी ऐसा भी हो सकता है कि एक आदमी ने वेपन इस्तेमाल किया, मिसाल के तौर पर जंगल में शिकार करने गया, ये समझा हिरन है, बैठा था आदमी, अब इसने उठा करके मार दिया, जब मार दिया तो मर गया, पता चला आदमी है, इसको भी कत्ल बिल अम्द ही माना जाएगा घर के बंदूक से मारा, क्योंकि जंगल आदमी के रहने की जगह नहीं थी। समझवा रहे? ऐसे ही मिसाल के तौर पर एक आदमी ने निशाना लिया हिरन का, हिरन था भी, उतने में एक आदमी 20 से दौड़ता हुआ भागा और ये बीच में आ गया, जब इसने फायर किया तो बीच में आ गया, इसको भी शरीयत कत्ल बिल अम्द मानती है। समझा रहे? क्योंकि उसका निशाना उसने लिया नहीं था। बहरहाल ये हमारी बहस नहीं। तो एक
इस्लाम में कत्ल की सजा कत्ल है, नंबर वन। नंबर दो, किसी शादीशुदा ने अगर जिना किया है और उस पर चार गवाह मिल गए हैं तो ऐसी शक्ल में सजा फिर रजम की है, पत्थर से मारकर कत्ल किया जाएगा। लेकिन चार विटनेस होना चाहिए, चारों विटनेस जिना की पोजीशन में देखें। नहीं मैं देखा कि घर से निकल रहा था, एक गवाही बोलता है नहीं मैं देखा कि वो कूद रहा था, ये नहीं, जिना की हालत में देखना। जब तक जिना की हालत में नहीं देखेगा तब तक रजम की सजा नहीं होगी। या ये कि चार मर्तबा वो खुद एक्सेप्ट कर ले कि मैंने जिना किया है, विटनेस नहीं है लेकिन चार मर्तबा वो खुद कह रहा है कि मैंने जिना किया है। अल्लाह के रसूल के सामने एक सहाबी का वाकया हुआ, उन्होंने आकर के अल्लाह के रसूल से कहा कि मुझसे गलती होगी, मैंने जिना किया। हुजूर खामोश रहे, हुजूर पलट के इधर आ गए, अपना मुंह इधर, वो घूम कर इधर आया, कहा अल्लाह के रसूल मैंने जिना किया है, दूसरा विटनेस हो गया। अब हुजूर कह रहे हैं किसी तरह ये चला जाए, अपने खिलाफ विटनेस नहीं दे, जहां से अल्लाह से तौबा करे। वो पलट कर फिर आया, अल्लाह के रसूल मैंने जिना किया, तीसरा विटनेस हो गया। फिर वो पलट कर आया, कहा अल्लाह के रसूल जिना हो गया है। अब हुजूर ने फरमाया, अब हुजूर ने उससे क्रॉस क्वेश्चन पुट किया, शराब पीते हो? कहा नहीं। कहा शराब की हालत में हुआ? नहीं। कभी दिमाग तुम्हारा खराब होता? नहीं। सारे का नेगेटिव करता रहा, कहा अल्लाह के रसूल मैंने होश और हवास में जिना किया है, मैं कहता हूं कि अल्लाह मुझे वहां नहीं सजा देना, आप जो सजा दें मैं उसके लिए तैयार हूं। उसे मालूम था, उन सहाबी को यह बात मालूम थी कि इसकी सजा क्या है, लेकिन खौफ आखरत उनके दिमाग पर इतना था कि दुनिया की सजा उनके सामने कोई हैसियत नहीं रखती थी। बहरहाल अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सजा के तौर पर रजम कराया और पत्थर से मारकर हलाक कर दिया गया। बहरहाल एक लंबी चौड़ी वो बात है। तो दूसरी वजह क्या है, शादी शुदा आदमी जिना करेगा तो कत्ल होगा। तीसरी वजह, मुल्क इस्लामी हो और बगावत कर दे कोई आदमी मुल्क के खिलाफ, ऐसी शक्ल में जो बागी पकड़ा जाएगा, आपको याद होगा 1980s में, 81 में, 82 में सऊदी अरब में मेहंदी नाम का एक तबके ने बगावत की थी हाजियों के ऊपर और पूरे पे कब्जा कर लिया था बैतुल्लाह पर, लिहाजा वो 80-82 आदमियों को उन्होंने क्या कर दिया, फांसी की सजा दे दी। ये इसी तीसरे में है कि अगर इस्लामी मुल्क है और उसके खिलाफ कोई आदमी बगावत कर रहा हो, चाहे मुसलमान हो या गैर मुस्लिम हो, उसको कत्ल की सजा दी जाएगी। चौथी वजह यह है कि एक आदमी मुसलमान था, मुसलमान होकर के वो मुर्तद हो गया, यानी फिर वो किसी मजहब की तरफ चला गया, चाहे अपने पुराने मजहब की तरफ या दूसरे मजहब की तरफ पलट गया, अगर मुर्तद है तो उसकी भी सजा जो है वो कत्ल होगी। चौथी वजह, फसाद फिल अर्ज, कोई ऐसा काम कर रहा है जिससे सोसाइटी तबाह हो रही है। जैसे सऊदी ने इस वक्त कानून बना रखा है कि अगर आप कोकीन का बिजनेस करते हुए पकड़े गए तो सजा किस चीज की है, मौत की है, क्योंकि कोकीन क्या है, फसाद फिलर है, सोसाइटी को करप्ट करना, सोसाइटी को करप्ट करना, अगर उसमें कोई पकड़ा जाएगा तो ऐसी शक्ल में भी जो है वो कत्ल की सजा होगी। छठी वजह, अगर अंबिया को कोई गाली देगा तो उसकी सजा भी कत्ल होगी। अस्सारे मुल मसलूल अल्लाह शातिम रसूल अल्लामा इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह की पूरी किताब है जिसमें उन्होंने इस बात को बड़े वाज़े अंदाज में कहा है कि अगर किसी भी नबी को जानबूझकर कोई गाली दे देगा तो उसकी सजा क्या अदालत में चलेगी, कत्ल की सजा होगी। ये छह वजह होती है जिसकी वजह से इस्लाम, यहां पर वह क़िताल्हू कुफ्रुन, मोमिन का किताल कुफ्र है। कुफ्र क्यों कहा गया है, कुरान मजीद की एक आयत है कि जिसने मोमिन को कत्ल किया फजदाहु जहन्नम, उसकी जजा, उसकी सजा जहन्नम है, खालिदन फीहा, और हमेशा रहेगा। कुफ्र क्योंकि जैसे ही वो कुफ्र, जैसे ही उसने मोमिन को कत्ल किया उसने क्या काम किया, कुफ्र का काम किया, और कुफ्र की सजा क्या है, हमेशा हमें जहन्नम है, लिहाजा वो कुफ्र के दायरे में दाखिल हो जाता है। बहरहाल उनमें इसमें थोड़ा सा उलमा का इख्तलाफ है इस तफसीर में, लेकिन बहुत बड़ा गुनाह है किसी मुसलमान को कत्ल करना। अच्छा, हम लोगों का तो मुल्क बहुत गनीमत है, बहुत से इलाके ऐसे हैं मुस्लिम कि जहां पर अरबों का जो दस्तूर था कि एक आदमी ने अगर हमारे किसी भाई को मार दिया है तो हमको बदला लेना ही लेना है, चाहे पूरी नस्ल गुजर जाए। पाकिस्तान में ये आम बात है, एक मर्डर होगा 40 साल 50 साल वो बाप की अगर एक सांस भी चलती रही तो वो वसीयत ये नहीं करेगा बेटा नमाज पढ़ना,
वसीयत करेगा कि वो फरा मेरा कातिल है, तुम अगर मेरी मेरी औलाद हो तो तुमको बदला लेना है, ये वसीयत करके जाए लोग। शरीयत में इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। देखें बात याद रखें, एक आदमी ने आपके ऊपर आपकी इज्जत माल और जान इस पर अटैच कर दिया, आप जिस वक्त उसने हमला किया आपने डिफेंस किया, डिफेंस में क्या हो गया, बंदा मर गया। अल्लाह के रसूल आदम पूछा गया कि कोई आदमी हम पर हमला कर दे तो हम ऐसी शक्ल में क्या करें, मतलब अगर हम डिफेंस में उतरते हैं और मैंने मार दिया तो ये तो गुनाह नहीं होगा कि मैंने कत्ल किया। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारी जान माल और इज्जत, इज्जत से मुराद औरत, अगर इस तीन पर उसने तुम्हारे हमला किया और हमला करने के बाद तुम्हारे घर पर आकर के हमला किया है या रास्ते में हमला किया है, कहीं भी हमला किया, माल लूटना चाहता है, आपने डिफेंसिव पोजीशन अख्तियार की और ऐसी शक्ल में आपने उसको मार दिया, तो आपने फरमाया कि वो जहन्नमी है और तुम सही हो। हुज़ूर से पूछा कि रसूल अगर वो हमको मार दे तो हमारा क्या होगा, आपने फरमाया तुम शहीद हो। फिर एक सवाल किया, अगर रसूल डिफेंस लेना अच्छा है या खामोश बैठ जाना अच्छा है, यानी एक आदमी अटैक कर रहा है, आपको मालूम है कि अगर मैं डिफेंसिव पोजीशन लूंगा तो भी मार देगा, अगर आपको ये यकीन है कि डिफेंसिव पोजीशन लेगा तो भी मार देगा, रसूल ने कहा डिफेंसिव पोजीशन लीजिए आप, ये भी हो सकता है कि तुम्हारे हाथ से उसकी मौत लिखी हो, वही मर जाए जो हमला करने आया है, लिहाजा डिफेंसिव पोजीशन अख्तियार करने को इनकरेज किया गया, ठीक है। और अगर ये समझ में आता है कि अगर हम खामोश रहेंगे तो कुछ पैसा वैसा लेकर के ये चला जाएगा, तो ऐसी जगह पे क्या करें, खामोश होकर के पैसा देकर अपनी जान बचा लें। लेकिन अगर हमारी जान का खतरा है कि पैसा भी लूटेगा जान भी मारेगा, तो ऐसी शक्ल में क्या करें, हम दिफाई पोजीशन अख्तियार करें। बहरहाल ये तमाम चीजें कत्ल के सिलसिले में, और अगर वो बंदे ने हमला किया और हमला करने के बाद भाग गया, गौर से सुनिएगा इस बात को, हमला उसने इस जगह पर किया, यहां से करने के बाद भाग गया, सिचुएशन खत्म हो गई, अब आप दौड़ा करके मार नहीं सकते, जैसे ही लोकेशन बदलेगा अब आपको अदालत का दरवाजा खटखटाना पड़ेगा, FIR दर्ज कराएंगे, उसके खिलाफ मुकदमा चलेगा, जज जो फैसला करेगा वो एक अलग लंबी कहानी है। या ये कि दो दिन के बाद अब आपने देखा कि साहब इसने मुझे मारा था, मौका मिला जाकर आपने उठा करके उसको शूट कर दिया, ये भी इस्लामी लिहाज से जायज नहीं है। जैसे ही मौका खत्म हो गया अब ऐसी सूरत में हर हाल में आपको क्या करना है, अदालत का दरबार। एक ने मारा है और आप उसके दूसरे से बदला लेना चाहते हैं, ये भी एकदम हराम है, जब उसी से बदला लेना जायज नहीं है तो दूसरे से लेने का कोई सवाल ही नहीं उठता। ये जो खुदकुश बम बारियां होती हैं, शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। एक जान भी अगर जाती है वो तो बहुत बड़ी बात है, एक आदमी का एक कतरा खून भी गिरता है इस जमीन पर तो गिराने वाले को उस कतरे का हिसाब देना है, उसके बगैर आपकी और किसी की जान बख्शी नहीं जा सकती। चे जाए कि मासूम आदमी, एक आदमी बस में सफर कर रहा है, किसी ने बम लगा दिया, या बस स्टेशन पर है, रेलवे में है, हजारों ऐसे वाकयात हो रहे हैं, एक आदमी भी बेगुनाह जो मारा जाता है वो इसमें दाखिल हो जाता है, क़िताल्हू कुफ्रुन, अगर वो मोमिन है तो कुफ्र का काम किया इसने, अगर अनजान भी मरा है तो भी गुनाह कबीरा है, यानी अनजान मतलब गैर मुस्लिम भी मरा है तो भी गुनाह कबीरा है। शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है कि आदमी इस तरीके से लोगों के अंदर दहशतगर्दी फैला करके अपने मसले को हल करने की फिक्र करे कि लोग हम जब दहशतगर्दी होगी तो लोग हमारे मसाइल की तरफ तवज्जो देंगे, ये तरीका इस्लामी तरीका नहीं है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वह अक्लु लहमिही फी माफियतिल्लाह, और उसका गोश्त खाना अल्लाह का, अल्लाह के साथ माफियत है। किसका गोश्त खाना, वो मोमिन का, मोमिन का गोश्त खाता कौन, इससे मुराद गीबत है। आप अंदाजा ये करें कि गीबत को डायरेक्ट अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां पे क्या जिक्र कर दिया, गोश्त खाने के, क्यों, कुरान मजीद ने जहां गीबत की बात कही है वहां पर गोश्त खाने की बात कही कि ला यक्तब बादकुम बादा युहिब्बु अहदुकुम अन याकुल लहम अखीहि मैतन, कि लोगों आपस में गीबत नहीं करो, क्या तुम इस बात को पसंद करते हो कि तुम अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाओ,
तो मरे हुए भाई को गोश्त खाने की बात अल्लाह ने कही, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डायरेक्ट यहां पर बात कर दी कि आप उसका गोश्त नहीं खाएं। गिबत के बारे में हम थोड़ी तफसील से बात आपसे कर रहे हैं और गौर से इसको एक एक बात सुनिएगा और ये देखिएगा कि हम कहां कहां गिबत कर रहे हैं और कैसे कैसे अंदाज में गिबत कर रहे हैं। सबसे पहले गिबत की डिफिनेशन हम बयान करते हैं। गिबत किसे कहते हैं? किसी आदमी की बुराई को किसी के सामने बयान करना, चाहे जबान से और चाहे इशारे से और चाहे कलम से। कितनी बात बताई, जबान को इस्तेमाल करके, इशारा करके या कलम के जरिए। अगर उसको बात पहुंच जाए तो उसको तकलीफ हो, रंज हो, इसका नाम गिबत है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पूछा गया, अल्लाह के रसूल जो बात मैंने बयान की वो उसके अंदर मौजूद है। मिसाल के तौर पर एक आदमी ने चोरी की है, सबको मालूम है, आपने अपनी आंखों से देखा भी है किसने चोरी की है। आप किसी दूसरे के सामने कह रहे हैं कि साहब ये चोर है, वो बंदा मौजूद नहीं हुआ। अल्लाह के रसूल पूछा गया कि जो मैं बयान कर रहा हूं वो चीज उसके अंदर मौजूद है, तब भी कीमत है? क्या इसी का नाम तो कीमत है? और अगर वो चीज मौजूद नहीं है तो आपने फरमाया फकत बहत, तुमने बोहतान रखा। गिबत से बड़ा जुर्म क्या है? बोहतान है किसी पर इल्जाम रखना, इसका नाम गिबत है। अच्छा, गिबत आदमी जिंदे की करे या मुर्दे की करे कोई फर्क नहीं है। मुर्दे की गिबत करना ज्यादा गुनाह है। गिबत जिंदे की गई तो हो सकता है उसे मालूम हो तो वो आपसे आकर के सफाई पूछे, सवाल करे, कुछ जवाब दे, अपने सफाई की बात करे। मुर्दे की कीमत कहीं बेचारा वो कभी जिंदगी में पलट कर नहीं आ सकता। लिहाजा मुर्दे की कीमत करना उससे बड़ा गुनाह है। गिबत से मुराद बहुत तरीके की गिबत मुर्दे की है। मिसाल के तौर पर एक आदमी नहला रहा है मुर्दे को, उसने देखा कि इसको सफेद दाग है, जब तक अब तक किसी को नहीं मालूम था, अब वो वहां से पूरे शहर में बता रहा उसको सफेद दाग था, तय कर सकता। या ये कोई ऐसी शक्ल उसको नजर आ गई जो आवाम में मशहूर है कि मुर्दे के अच्छे अमल की अलामत नहीं है। मिसाल के तौर पर उसने देखा कि उसकी जबान बाहर आ गई, अब वो सबसे बता के फिर रहा है, नहीं बता सकता तो मुर्दे के। या ये कि वो उसका इंतकाल हो चुका है और हम बैठ करके अब उसके बारे में क्या कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं। ये तमाम शक्ल हो सकती है जो मुर्दों की गिबत भी वैसे ही आराम है जैसे जिंदगी की कीमत हराम है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी वजह बयान फरमाई। आपने फरमाया जब तुम मुर्दे को की गिबत करते हो तो उसके जो लोग जिंदा होते हैं उनको तकलीफ होती है। बड़ी लॉजिक है। अभी हम आपके बाप की बुराई आप उसके मरने के बाद आपके सामने बयान करें, वो बुराई उसके अंदर मौजूद भी हो तो भी आपको अंदर से क्या होगी, तकलीफ होगी। तो आपने फरमाया कि मुर्दों की गिबत करके जिंदों को तकलीफ पहुंचाओ। आपको मालूम है कि अबू जहल के बेटे हुजूर के पास आए इस्लाम कबूल करने, तो आने से पहले सहाबा से हुजूर ने क्या कहा, देखो इकरमा आ रहे हैं, तुम लोग अबू जहल को बुरा मत कहना। हालांकि अबू जहल कौन है? आपने फरमाया फिरौन हाज़िल उम्मा, हमारी उम्मत का फिरौन अबू जहल है। उसके बावजूद इकरमा के एहतराम में कि अगर अबू जहल की बुराई इकरमा के सामने की जाएगी, इकरमा लड़के हैं, अपने बाप की बुराई सुनकर के इनको तकलीफ होगी। आपने उनके आने से पहले लोगों को सहाबा से कहा कि ऐसी बातें नहीं करना। मौलाना अब्दुल हई साहब लखनवी हनफी, उन्होंने जिक्र किया है कि साहब तब्बत यदा अबू लहब की तिलावत बहुत करते थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा उनको देखा। अबू लहब हुजूर के चचा हैं सगे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ता उसे कहा कि इसके अलावा कोई सूरत तुमको नहीं आती तिलावत करना। ये क्या है, भतीजे को तकलीफ हो रही है, ये एक अलग बात है। अबू लहब काफिर हैं, अल्लाह ने उनकी लानत की है, उसके बावजूद आप देखें नफ्सियाती तौर पर अल्लाह के रसूल के चचा हैं, लिहाजा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हो रही है, तकलीफ हो रही है। तो इसलिए जो है कीमत मुर्दे की हो कीमत जिंदे की हो इसमें कोई फर्क नहीं है, बल्कि आपने उसकी उल्टी बात की। क्या लोगों, मुर्दों के महासिन बयान किया करो, उनकी अच्छाइयों को लोगों के सामने बयान किया करो। एक हदीस में यह भी है कि जब कोई मर जाता है और पब्लिक उसके बारे में बातें करती है, बड़ा नेक आदमी था, होता ना जब मरने से लेकर दफनाने तक कभी कभी इसे गुफ्तगू आ जाती है, बड़ा नेक आदमी था, बड़ा काम करता था, लोगों के साथ बड़ा अच्छा था। तो हदीस में आता है
कि परवरदिगार आलम उसको सजा देते हुए शर्माता है, कहता है कि अब अवाम इसके बारे में, क्योंकि असल तो फाइल अल्लाह के पास है, वो तो हम नहीं जान रहे, अल्लाह उसको जान रहा है, लेकिन वो हमारा अपने बंदों की बातों पर कि सब लोग अच्छा कह रहे हैं, लिहाजा अल्लाह क्या करता, बोलता है कि जब सब अच्छा कह रहे हैं तो इसको क्या सजा देना, छोड़ो। मतलब क्या हुआ कि उसकी तकलीफ उसके अंदर, गौर से सुनिएगा इस बात को, उसके अंदर जो भी खराबी थी पब्लिक उससे रिलेटेड नहीं थी, बात समझे ना, उसकी जो भी खराबी थी वो पब्लिक के दरमियान में उसकी वजह से उसके पब्लिक परेशान नहीं थी। जो उसने हक मारा है किसका मारा होगा, अल्लाह का मारा होगा, अल्लाह उसको माफ करके क्या बोलता कि अगर पब्लिक इसको अच्छा कह रही है तो मेरी तरफ से भी क्या है, इसकी सजा को माफ कर दिया जाता है। इंसान के अंदर भी कभी कभी होता है, बाद खाने के आइटम बाद चेहरों में बाजे के मशहूर हो जाते हैं, आप फला भाजी बहुत अच्छी बना रहा है, अब आपके आपको नहीं पसंद आई, हमारे शर्म के आप कहीं नहीं पाते भाजी खराब है, क्योंकि इतने लोग बोल रहे हैं भाजी अच्छी, आप भी बोलना पड़ जाता, हाँ यार बड़ी अच्छी भाजी बना रहा है। नफसियाती तौर पर क्या होता है, ये होता है, बरा अल्लाह के साथ नफसियाती तौर पर नहीं, वो बंदों के एहतराम में किसकी बात से हमारे बंदों को तकलीफ नहीं पहुंची है, उस तो फैल में क्या कर देता है, माफ कर देता है। लिहाजा हमको मुर्दों की बुराई नहीं करनी चाहिए, मुर्दों के बारे में अच्छी राय देनी चाहिए। अच्छा, बच्चों की इबत, गौर से सुनिएगा एक एक बात बयान, इसके पहले कभी ऐसी तकरीर हुई नहीं इबत पर। बच्चों की इबत, दो तरीके के बच्चे हैं, एक बच्चा ऐसा है कि जब आप उसकी तारीफ करें तो खुश होता है, उसकी उम्र जो भी हो यानी बालिग नहीं है, खुश होता है, और अगर आप उसको डांटें और बुराई बयान करें तो वो आपसे नफरत करता है, ऐसा बच्चा बालिग के हुक्म में दाखिल है, उसकी भी इबत देखी जाती है। आप ये समझ करके कि बच्चा है नहीं कर सकते, क्यों, पता चला उसको अच्छाई और बुराई का शऊर सेंस हो चुका है, लिहाजा आप उसकी उम्र को नहीं देखें कि वो अभी 17 साल 15 साल का नहीं हुआ है, अगर इसकी हम गीबत कर देंगे तो गीबत नहीं होगी। अच्छा, इसी तरह दीवाने की गीबत, दीवाना टहल रहा है, कपड़े फटे हुए हैं, दीवाने की गीबत इस शर्त पे आदमी करना नहीं चाहिए, कर दिया तो गुनाह नहीं है, क्योंकि उसको उसका सेंस ही नहीं है कि हमारी कोई बुराई कर रहा है, और हदीस में क्या आया है कि उसको जब मालूम हो तो उसको कराहियत महसूस हो, उसको कराहियत महसूस नहीं हो रही, लिहाजा अगर दीवाने पर कोई कमेंट कर देगा चाहे कपड़े का चाहे नंगेपन का या किसी चीज का तो उसको गुनाह नहीं। मैं ये नहीं कह रहा हूं इस तकरीर से कि आप दीवाने की कीमत शुरू करें, मैं मसले की हैसियत से बयान कर रहा हूं कि अगर ऐसा हो जाएगा तो नहीं। एक दीवाना है लेकिन उसके वारिस मौजूद हैं, मतलब घर में एक बच्चा है जो अब नॉर्मल है, अब आप उस बच्चे को यह समझ करके कि दीवाना है इसकी कीमत करना जायज है, इसकी कीमत करना जायज नहीं क्योंकि उसके वारिस को तकलीफ पहुंचेगी, बात समझिए मेरी, उस अब नॉर्मल बच्चे की आप कीमत नहीं कर सकते हैं जिसका वारिस मौजूद है, क्योंकि अगर हम इसकी कीमत, हम अभी हम आपके बच्चे के बारे में कह दें कि आपका बच्चा बड़ा कुंदहन है, तकलीफ होती नहीं होती, इसलिए हम लोगों टीचर को बताया जाता है कि आप हमेशा पॉजिटिव रिमार्क पास करें, हम अगर किसी बच्चे को बोलना चाहते हैं बच्चा कुंदहन है तो ऐसा नहीं बोलते, हम क्या बोलते हैं कि अगर ये मेहनत करे तो बहुत अच्छा नंबर ले सकता है, ये स्टाइल है टीचर के कहने की बच्चों के बारे में, कहना वो यही चाह रहा है कि पढ़ता नहीं है, लेकिन अगर डायरेक्ट कमेंट किया जाएगा तो किसको तकलीफ पहुंचती है, उसके पेरेंट्स को। ऐसे ही दीवाना अगर वारिस है उसका कोई, तो ऐसी शक्ल में हमको अपनी जबान बंद रखनी चाहिए क्योंकि उसके वारिस को तकलीफ पहुंचेगी। अच्छा, गीबत बदन की होती है, गीबत लिबास की होती है, गीबत नसब की होती है, गीबत आदात की होती है, गीबत इबादत की होती है, और गीबत गुनाह की होती है। एक एक मिसाल दे रहा हूं, बहुत लंबी बात है, एक एक गीबत बदन की, एक आदमी के बारे में आप बैठे हुए बातें कर रहे हैं, वही मोटा आदमी है ना जो आता रहता है, वो जिसका पेट निकला हुआ है, है वो जो छोटे कद वाला है, ये जितनी बातें हैं सब गीबत है। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला बैठी हुई थी, एक साहब आई हुजूर की, वो भी बीवी थी, कद में छोटी थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ तारीफ की, उन्होंने कहा भाई वो ठिकने की जो आप बड़ी बात करते रहते। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह ताला ने फरमाया कि अगर तुम्हारी इस बात को समंदर पर डाल दिया जाए तो तुमने इतना बड़ा गुनाह किया है कि समंदर की झाग नीचे हो जाएगी, तुम्हारी बात ऊपर आ जाएगी।
क्या किया था उन्होंने, उन्होंने उसके कद पे कमेंट किया था। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तुमने गीबत की, लिहाजा ये जो हम उसके बदन पर जो गीबत करते हैं, बहुत सी चीजें हैं। मैं एक मिसाल देती हूं आपको, उसका कानापन है, उसका लंगड़ापन है, कोई भी चीज मोटा है, उसकी आंख है, उसकी वजह क्या होती है मालूम आपको? एक आदमी की आंख छोटी है, नाक चिपती है, उसने खुद बनाया है, अपना एप्लीकेशन दिया कि मेरी आंख छोटी कर देना अल्लाह। एक इंजीनियर, एक पेंटर इस बात को पसंद नहीं करता कि अगर वो कलर करा दे और आप जाकर के बोले कोई कलर है, उसको भी बुरा लगता है। क्यों? क्यों? हालांकि बहद उसका एक आइडिया है पेंट कराने का, ये इंसानी मिजाज है। परवरदिगार आलम का भी यही उसूल है कि उसके क्रिएशन पर, उसकी मखलूक पर जब कमेंट किया जाता है तो कमेंट डायरेक्ट परवरदिगार आलम पर होता है। जब आपने उसके टेढ़ेपन के, उसके नाक के, उसके बाल के, उसके कद को, जो कुछ भी हमने कमेंट किया, हमने डायरेक्ट किस पर कमेंट किया? क्रिएटर पर कमेंट किया, खालिक पर कमेंट किया। इस बुनियाद पर वो गीबत की लिस्ट में दाखिल किया जाता है। अच्छा, गीबत लिबास की। एक आदमी का पायजामा नीचे रहता है, तरीका ये है कि आप उससे कहें अकेले में बुला करके, देखो ये शरीयत से सही है। वहां कहने के बजाय महफिल में बोलते हैं, जबकि वो मौजूद नहीं है, तो वो साहब सलामत साहब आते हैं ना, उनका पायजामा हमेशा टखने के नीचे रहता है। ये लिबास की गीबत है। ये क्या है? लिबास की गीबत। हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह तआला अन्हा के पास साहिबा आई तो उनके कमीज का दामन बहुत लंबा रहता था, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उन्होंने बयान कर दिया, अरे वो फौलत फरा औरत आती है ना जिसका कमीज का दामन बहुत लंबा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तुमने गीबत की, ऐसा तुमने गीबत की, तुमने उसके लिबास पर कमेंट किया। क्यों? जो आपने उसकी जात पर किया तब रब पर कमेंट हुआ, जब उसके कपड़े पर कमेंट किया तो इसको तकलीफ पहुंची। भाई हर आदमी, कोई बताओ जितने लोग यहां बैठे हो, कोई आदमी जानबूझकर खराब कपड़ा पहनता है? जब आप लेने जाते हैं कपड़ा, सबसे अच्छा कपड़ा पसंद करके ले जाते हैं, ये कलर क्या है, उसको अच्छा लगा, तुमने कमेंट मार दिया, बात समझ आ रही? लिहाजा ऐसे कपड़ों पर कमेंट नहीं करना चाहिए किसी भी आदमी को। अगर आपको देखिए दो तरह, एक तो ये होता है कि फैशन कर रहा है, या ये कि किसी दूसरे का लिबास अख्तियार किए हुए है, गुनाह हो सकता है, टखने के नीचे पायजामा रखे हैं, गुनाह हो सकता है। अगर आपको इस्लाह मकसद है तो उसके मुंह देखे, मुखलिस आदमी की पहचान ये होती है कि वो आदमी उससे डायरेक्ट बात करके बात बताता है कि देखो आपके अंदर ये कमी है, आप इसको जो है बुरा नहीं माने। इमाम गजाली अलैहिर्रहमा कहते हैं कि अगर किसी के बदन के ऊपर बिच्छू चढ़ा हो और आप उससे धीरे से कहें देखो भाई पीठ पर बिच्छू है, होशियार हो जाओ, वो फौरन अपना प्रोटेक्शन करेगा, करने के बाद आपका शुक्र अदा करेगा, अल्लाह आपको जदाए खैर दे। उन्होंने कहा कि ऐसे ही गुनाह भी तो बिच्छू है। भाई हदीस में गुनाह को बिच्छू की शक्ल भी बयान की गई, सांप की शक्ल भी बयान की गई, जहन्नम में भी सांप के बारे में कहा गया, तो गुनाह ही तो सांप और बिच्छू बन रहे। उन्होंने कहा अगर आखिरत के बिच्छू से आपको बता रहा है तो आपको नाराज होने की क्या जरूरत, आपको उस वक्त उसमें भी शुक्रिया अदा करना चाहिए जिस तरीके से दुनिया वाले बिच्छू पर आपने उसका शुक्रिया अदा किया। तो अगर हमको उसकी इसलाह करनी है उसके कपड़े की, कपड़ा गलत पहन रहा है, कपड़ा किसी के मुशाबहत हो रहा है, कपड़ा ऐसा है जो इस्लाम के खिलाफ है, तो डायरेक्ट हम उससे बात करें। लोगों के सामने कमेंट करना जबकि वो मौजूद नहीं है, ये कपड़े पर कपड़े की कीमत कहलाती है। नसब की कीमत, मसलन एक आदमी के बारे में, अरे वो सही नहीं है, उनके वालिद का पता नहीं, वालिद का पता नहीं, जाकर उनसे बात करो डायरेक्ट। अरे वालिद का पता नहीं, आपको क्या प्रॉब्लम है? और बाद लोग तो इतने बेहया होते हैं। इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह बहुत बड़े बुजुर्ग आदमी, बड़े साबित, तकरीर कर रहे हैं। एक बंदा तकरीर में खड़े होकर बोला, सुना है कि आप हरामी है, इस्माइल शहीद से कह रहा है। वो देख, मतलब शरारत की लिमिट है ना, कितना भी मतलब बदतर किस्म का आदमी हो वो भी इस बात को नहीं पसंद करेगा महफिल में लोग उसको उठ करके ये सवाल करें। इस्माइल शहीद रहमतुल्लाह अलैह समझे कि ये चाह रहा है कि किसी तरह प्रोग्राम खत्म हो, भंग हो जाए, और इस्माइल शर्मा का देखो कोई बात नहीं, जो आपने कही है, हमारे वालदा के निकाह में जो लोग गवाह हैं वो इस महफिल में मौजूद हैं। अगर आपको यकीन नहीं तो नवाब प्रोग्राम के बाद आप उनसे पूछ लीजिएगा कि निकाह हुआ है कि नहीं हुआ है।
समझे नहीं। तो इस तरीके से नसब पर तान करना यह भी गीबत होती है। उसके बाद आदात, आदात पर देखें गौर करें। मिसाल के तौर पर एक आदमी बहुत सोता है, दुकान रोजाना 10 बजे के बजाय 11 बजे खोल रहा है, अब आप बैठकर अपनी दुकान पर कमेंट कर रहे हैं, बहुत सोता है 11 बजे आता रोजाना, ये भी गीबत है, ये उसकी आदात पर गीबत है। अब वो आदत अच्छी हो या खराब हो, सारी की सारी गीबत में दाखिल है। या एक आदमी होता ना, बैठा रहता है हमें अपने दोस्तों में, यार ये बीवी का गुलाम है, बहुत उसके पीछे नाचता रहता है, ये भी उसकी आदत पे कमेंट है, ये भी गीबत है, बीवी का गुलाम है। या ये कि ये बीवी को उल्टा कर लो, बीवी को बहुत मारता है, इस किस्म की बातें जो उसकी आदत में दाखिल हैं और जो आदत आपको बुरी लग रही है, अगर आपको उसके सोने की सलाह करनी है तो आप उससे मिलकर के कहें देखो ऐसे दुकान चलाओगे तो नहीं चल पाएंगे, सारे लोग 10 बजे खोलते हो तो 11 बजे खोलते हो, लेकिन तुम वो करने के बजाय दूसरों से कहते फिर रहे हो, ज्यादा ये जायज नहीं, इसको आदात में कहते हैं। इबादात में एक आदमी, इसमें ज्यादा खतरा है, एक आदमी नमाज सही नहीं पढ़ता है। अब एक बंदा नमाज सही पढ़ रहा तो उसको दाम होता ना कि मैं तो बहुत अच्छी नमाज पढ़ रहा हूं, वो बैठ करके उसके बारे में कमेंट करेगा, क्या नमाज पढ़ते, देखो रुकू कायदे का नहीं करते हैं। भाई अगर आपको उसके रुकू की सलाह करनी है तो जाकर उससे बोलो यार नमाज पढ़ने का तरीका है। जब वो मौजूद नहीं है उसकी इबादत के बारे में कमेंट करना, रोजा रखता है लेकिन झूठ बोलता रहता है यार दिन भर, देखो तो रोजा रखा है और दुकान में कसम खाता रहता है, ये सारी चीजें इबादत के लिए इबादत कहलाती है। और जो सबसे बड़ी इबादत होती है वो गुनाहों की इबादत। एक आदमी जिना किया है, एक आदमी वालदैन की नाफरमानी करता है, एक आदमी ने चोरी किया है, ये सारी चीजें जो गुनाह उसने किया है उनको भी आपको कहने का हक नहीं, क्योंकि अल्लाह के रसूल ने तारीफ ही क्या की, जो चीज उसके अंदर मौजूद है उसका जिक्र करना उसकी अदम मौजूदगी में, इसका नाम कीबत है। बात समझ आ गई, ये तमाम चीजें कीबत की लिस्ट में दाखिल हैं। अच्छा, गीबत कभी जबान से होती है, मिसाल के तौर पर जबान से कीबत तो समझ में आती, किसी की बुराई आप करें, कलम से होती है, ईमेल किसी को कर दिया किसी के बारे में, ईमेल कर रहे हैं कि फला आदमी चोर है, बदमाश है, ये है, नमाज अच्छी नहीं पढ़, वो भी गीबत है। या एक ईमेल झूठा आया है किसी के बारे में, आपने फॉरवर्ड कर दिया उठा करके, ये गीबत बिलकलम है, चाहे अखबार में आप दे दें, चाहे किताब में लिख दें, या ईमेल कर दें, या SMS कर दें, यह सारा का सारा गीबत बिलकलम है। बात समझ आ रही है, ये सब डेली हमारे साथ हो रहा है। अच्छा, गीबत कान से कीबत होती है, मालूम कैसे? अल्लाह कैसे तो फरमाया कि जब एक आदमी के सामने एक आदमी कीबत करता है तो इसको चाहिए कि उसको खत्म करने का तरीका अख्तियार करे। कैसे? एक तरीका तो यह है कि आप उससे कहे भाई अपनी बात करो यार छोड़ो, ये सबसे बेस्ट तरीका है। दूसरा तरीका यह है कि वो जैसे ही उसकी बुराई शुरू करे और बोले क्या बात करते हो यार, अभी कल तो हमसे मिला था, कितना अच्छी बातें किया, और ये खूबी उसके अंदर, वो खूबी, आप जब उसकी खूबी बयान करना शुरू कर देगा तो हमारे शर्म के बुराई बयान नहीं कर पाएगा, वो चाहे घर के खूबी हो या नहीं हो। बात समझ रहे? वो गीबत को झूठा करने के लिए आप खूबी बयान कर रहे हैं। तो कान से गीबत का ये मतलब, और ये भी बता दें आपको मसले के लिहाज से, जैसे गीबत गुनाह है ऐसे सुनना भी गुनाह है। उसकी वजह क्या होती? मैंने आपसे गीबत की, आप मौलाना फिर उसके बाद क्या हुआ? ये जो आपने स्टाइल से हमसे पूछा, आपने गीबत को इनकरेज किया कि मौलाना आगे चलो हम आपके साथ हैं, इसलिए उसका भी गुनाह उतना ही होता है जितना गीबत करने वाले का गुनाह होता है। लिहाजा गीबत करना और गीबत सुनना दोनों गुनाह है। इब्राहिम अदहम रहमतुल्लाह अलैह के बारे में है कि एक दावत में थे तो उन्होंने पूछा यार फला आदमी को भी तुमने दावत दी, कहा कब अब तक आए नहीं, तो दूसरे आदमी ने कहा कि वो दरअसल में मोटे है ना इसलिए वो जल्दी चल नहीं पाते। भाई मैडम ने कहा कि अच्छा ऐसा है कि मैं अब यहां से जा रहा हूं, मैं खाना नहीं खाऊंगा। कहा क्यों? कहा महफिल में गीबत हो रही है, मैं गीबत की महफिल में बैठ नहीं सकता। और बाद हमारे अकाबरीन ने लिखा है कि जैसे किसी महफिल में शराब पीना पी रही जा रही हो और जाना मना है, अगर आपको यह मालूम, सब बैठक का होता ना हमारे दोस्तों के साथ गपाश्टिक होती है बैठ करके, और आपको यह मालूम हो गया कि यहां जाने पर डेली कीमत होती है, तो जैसे शराब की महफिल में जाना मना ऐसे कीमत की महफिल में जाना मना, देर इज नो डिफरेंस, इसमें कोई फर्क नहीं।
ये हम इस बात को सोचते भी नहीं, हम समझते हैं कि वहां शराब पी जा रही है लिहाजा वहां नहीं जा सकते हैं। यहाँ क्या ऐसी हजारों महफिलें शहर में हम अपने दोस्तों के साथ लगाते हैं जिसका सिर्फ मकसद क्या होता है, एक दूसरे की क्या होती है, बुराई बयान करना और एक दूसरे के खासात की इबादत करना। अगर ये आपको एक बात मालूम हो गई, बात हमारे अकाबरीन के बारे में कही कि दावत भी अब्दुल रहीम रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि अगर दावत में तुमको मालूम हो जाए कि वहां जाएंगे तो वहां जब लोग इकट्ठा होंगे तो गीबत करेंगे, उन्होंने कहा ऐसी दावत में नहीं जाओ, ऐसी दावत में जाने से इनकार कर दो, कह दो कि साहब वहां गीबत होती है मैं नहीं जाऊंगा। लिहाजा ये गीबत जो है ना, ये गीबत कान की गीबत है जो सबसे खतरनाक गीबत है। उसके बाद आजा के जरिए, जिस्म के पार्ट के जरिए गीबत करना, हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला की एक दूसरी हदीस है। एक साहबा आई तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास बैठी थी, या हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से उन्होंने उनका तारुफ कराया तो जबान से कहने के बजाय उन्होंने कहा कि वो जो छोटी वाली है, ऐसा इशारा किया, बोली नहीं इशारा किया। हुज़ूर ने फरमाया यह भी गीबत है, हुज़ूर ने फरमाया यह भी गीबत है, ये इशारा करके गीबत है। अच्छा, जिस्म के पार्ट, मिसाल के तौर पर एक आदमी किसी वजह से उठ के जा रहा है, किसी महफिल से, अभी मैं आपसे कह रहा हूं, ऐसे आंख से इशारा कर रहा हूं, ये भी गीबत है, ये भी गीबत है। हमने उसकी बेइज्जती की उसके जाने के बाद, हमने उसकी बेइज्जती की उसके जाने के बाद, ये भी गीबत की लिस्ट में दाखिल है। ये सब हम डेली करते रहते हैं, समझे नहीं, बैठ करके। अच्छा, उसके बाद चार मिनट और है, बात कर दें, पांच मिनट और लगेगा या हो सकता है 50 तक। किन किन सूरतों में गीबत करना जायज है वो भी तो मालूम होना चाहिए ना, क्योंकि आप बहुत परेशान हो रहे हैं कि तेने पूरी फाइल ही बंद कर दी, अब तो कोई फाइल बची ही नहीं, बात किससे करेंगे, कैसे करेंगे, तो बात का सारा टॉपिक ही खत्म होता चला जा रहा है। तो वो गीबत कहां कहां की जा सकती है वो बता रहा हूं आपको, दो चार मिनट बर्दाश्त करेंगे नहीं, अच्छा, क्योंकि मैं चाह रहा हूं यहां तक मुकम्मल हो जाए। सबसे पहले मजलूम शख्स अपनी शिकायत के तौर पर गीबत कर सकता है, जैसे एक अदालत में आदमी जा रहा है, उसके अदालत में जज के सामने या पुलिस में FIR दर्ज कराने जा रहा है, पुलिस से कह रहा है कि साहब बेटों ने मुझे गाली, वो मौजूद नहीं बंदा, फला शख्स ने मुझे गाली दी है, वो उस जगह पर, ऐसी जगह पर मजलूम अपनी शिकायत कर रहा है जहां इंसाफ मिलने के चांसेस है, याद रखें, अगर इंसाफ मिलने का चांस नहीं है तो मजलूम शिकायत नहीं कर सकता। शहर में सबसे कहता नहीं फिरेगा उसने मुझे गाली दी है, जहां पर इंसाफ मिलने के चांस है वहां मजलूम अपनी रुदात सुना सकता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया शिकायत व तहजीर लैस मिन अल-गीबा, कि यह शिकायत है इस किस्म की ये गीबत की लिस्ट में दाखिल नहीं होती है। अल्लाह के रसूल के पास दो आदमी एक कबीले के थे, दोनों मुसलमान हो गए। तो एक दिन एक साहब ने कहा कि अल्लाह के रसूल, इनका जो बाप है ना, उसने बाप ने मेरी जमीन मारी है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे पूछा, तहकीक कराई तो पता चला सही में इसकी जमीन उसने मारी है। केस तो अपनी जगह है, उसके बाप की बुराई इसने की, अपने जुल्म को बयान किया कि मेरे ऊपर जुल्म हुआ है, अल्लाह के रसूल ने उसको बर्दाश्त किया, जबकि वो बंदा जो था वो मर चुका था या मौजूद नहीं था, उसके बावजूद आपने इजाजत दी। लिहाजा इस हदीस से लोगों ने निकाला कि मजलूम अपनी रुदाद को ऐसे शख्स के सामने बयान कर सकता है जहां पर उसको इंसाफ मिलने के चांस हैं। नंबर वन। नंबर दो, किसी भी आदमी की इस्लाह करने की नीयत से अगर आप उसकी कीमत करते हैं कि ताकि उसके अंदर ये कमी खत्म हो जाए तो ऐसा किया जा सकता है। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु से सलाम किया। हजरत उस्मान रजी अल्लाह तआला अन्हु किसी अपने मूड में थे, उन्होंने जवाब नहीं दिया। अमीरुल मोमिनीन अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु थे, उन्होंने जाकर के उनसे शिकायत की, जबकि उस्मान मौजूद नहीं थे, कि मैंने हजरत उस्मान को सलाम किया। असल में क्या होता था, सलाम का जवाब ना देना दो ही वजह से है साहबा के जमाने में, अगर सलाम का जवाब नहीं दिया तो या तो उसने उसको मुनाफिक जाना है, ये बहुत बड़ा इल्जाम है, और या ये कि अंदर से ये हमारे से इसका कोई बात हो गई है, नाराज हो गया है, इन दोनों बातें मालूम होनी चाहिए। जाकर अबू बकर से शिकायत की, अबू बकर से दीख रजी अल्लाह तआला उन्होंने हजरत उस्मान को बुलाया कि भाई तुमने तुमको सलाम किया, तुमने जवाब नहीं दिया, काम उसे गलती हो गई। तो इन्होंने शिकायत की ऐसे आदमी से जहां से उसकी इस्लाह मुमकिन थी,
लिहाजा इससे मसला निकाला जाए कि शिकायत ऐसी जगह की जा सकती है जहां से मसले का हल हो। मसला पूछना है किसी को, अब मसला ऐसा फंस रहा है कि जब तक मसला पूछा नहीं जाएगा, बताया नहीं जाएगा, तब तक मसला नहीं निकलेगा। मिसाल के तौर पर हजरत हिंदान के शौहर अबू सुफियान है, अबू सुफियान बकील, ये उनकी जेब से पैसा निकाल लेती थी, कौन? हिंदा। अब जब ईमान ले आई तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि चोरी की इजाजत नहीं है। अब इनको खटका कि मैं तो रोजाना पैसे पॉकेट से मार रही हूं। उन्होंने पूछा अल्लाह के रसूल, अगर शोहर की जेब से पैसे निकाले जाए, जबकि अबू सुफियान मौजूद नहीं थे वहां, मसला पूछ रही, कह रही मैं अपने शोहर की जेब से पैसे निकालती हूं, तो हुज़ूर दादा ने फरमाया अगर इतना पैसा निकालती हूं कि घर के खर्चे को चलाने में कमी की बात निकालती है तो ये चोरी नहीं है। तो मसला हासिल करने के लिए, इस्तिफ्ता हासिल करने के लिए हजरत हिंदा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रखा और नबी ने उस गीबत को सुना। अगर वो गीबत होती तो अल्लाह के रसूल उस पर क्या करते कि हिंदा, अबू सुफियान जब तक सामने नहीं आ जाए तब तक तुम इस बारे में बात नहीं करो, लेकिन आपने उनकी शिकायत को सुना। फासिक की गीबत, एक आदमी अलल ऐलान गुनाह कबीरा कर रहा है, ऐसी शक्ल में उसकी गीबत की जा सकती है। बता रहे एक आदमी मुस्तकिब शराब पी रहा है, आप देख रहे हैं कभी इधर पड़ा है कभी उधर पड़ा है। एक आदमी है किसी के सामने नहीं पीता, आपको मालूम हो गया है कि ड्रिंकर है, नहीं कर सकते। लेकिन एक आदमी की शराब पीने की, जिना की, चोरी की पूरे शहर में चर्चा है, ऐसे शख्स की अगर आप कीमत करेंगे तो ऐसे शख्स की कीमत की जा सकती है। कीमत बतौर मशवरा, अब मैं आपसे आया कि भाई मेरी बेटी की शादी है, फला रिश्ता आया हुआ है, और आपको मालूम है कि वो आदमी अच्छा नहीं है, वो आदमी तो मौजूद नहीं है, मैं आपसे मशवरा कर रहा हूं। अब आप सोच रहे हैं कि यार कीमत करना तो बहुत बड़ा गुनाह है, ये कीमत नहीं, आपको मशवरा देना है कि साहब जहां आप जा रहे हैं वहां फंस रहे हैं, उस बच्चे के अंदर ये खराबी है या उसके खानदान में ऐसी बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक साहबी ने कहा, दो वाकयात हैं, एक साहबिया ने आकर के कहा कि अल्लाह के रसूल मुझे दो रिश्ते आए हैं, एक माविया रजी अल्लाह तआला अन्हु का रिश्ता आया है, एक अबू जहम का रिश्ता आया है, आपका क्या मशवरा है कि किससे शादी करें, इन दोनों में से किसको प्रेफरेंस दें? तो उन्होंने कहा देखो माविया जो है ना उनके पास